सो फ्रेंड्स, वीडियो के टॉपिक से तो आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि आज हम करने वाले हैं एक राइजन पीसी बिल्ड। जो कंपोनेंट्स है वो सारे मैंने अरेंज कर लिया। आप देख सकते हैं यहाँ पे काफी ज्यादा स्पेस इन्होंने ले लिया है मोस्ट ऑफ द कंपोनेंट जो है। तो मेनली जो मैं यूज करने वाला हूँ है फर्स्ट ऑफ ऑल जेब्रॉनिक्स का टाइफून प्रीमियम गेमिंग कैबिनेट। सो इससे पहले मैंने इसकी एक अनबॉक्सिंग भी करी थी और इन डेप्थ रिव्यू दिया हुआ है। यहाँ पे आई बटन पे क्लिक करके आप लोग वीडियो जो है चेकआउट कर सकते हैं। एंड आई थिंक आपको अगर ये केस पसंद आए तो आप लोग भी इसे परचेज कर सकते हैं। सारे लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। सो जो कि कैबिनेट है वो जेब्रॉनिक्स का टाइफून है। जो मदरबोर्ड मैंने चूज करा है वो है गीगाबाइट का AB350M गेमिंग 3 मदरबोर्ड। सो इसमें एक दो साइजेस में आते हैं फ्रेंड्स। ये मिनी ATX है, वो एक फुल ATX बोर्ड आता है इसी सेम में। उसमें गेमिंग M नहीं है, सॉरी AB350M नहीं है, वो गेमिंग 3 है फुली ATX मदरबोर्ड। सो उसमें और इसमें प्राइस का काफी ज्यादा डिफरेंस है और जो फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस है वो लगभग सेम ही मुझे मिल रही है। सो मैंने कहा क्यों ना मदरबोर्ड बजट में लिया जाए जब स्पेसिफिकेशन सेम है तो, क्योंकि मदरबोर्ड परफॉर्मेंस नहीं देने वाला है, प्रोसेसर, रैम एंड अदर कंपोनेंट्स जो है वो आपको ज्यादा परफॉर्मेंस देंगे अगर आप उन पे ज्यादा पैसा खर्च करेंगे तो, जैसे कि मैं आपको हर वीडियोस में बताता आया ही हूँ। सो यहाँ पर जो प्रोसेसर है वो मैंने यूज करा है, ऑब्वियसली राइजन बिल्ड है तो राइजन प्रोसेसर होगा। राइजन 5 1600 6 कोर 12 थ्रेड्स का प्रोसेसर। सो ये मेरे ख्याल मोर देन सफिशिएंट है और स्वीट स्पॉट है गेमर्स और वीडियो एडिटर्स के लिए। बेसिकली मैं तो गेमिंग नहीं करने वाला हूँ, मैं वीडियो एडिटिंग के लिए ये पीसी बना रहा हूँ एंड हमारे जो काम है थोड़ा और फ्लुएंट और थोड़ा स्मूदर हो जाएगा इससे। सो काफी अच्छा राइजन 5 1600 है। एंड नेक्स्ट ऑफ दी जो रैम हम यूज कर रहे हैं वो है कॉर्सेर की वेंजेंस LPX 8GB की 2400 मेगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मेरा इतना ज्यादा बजट नहीं था कि मैं 16GB तक जाऊं, तो मैंने सिर्फ अभी 8GB लिए। लेटर ऑन हम 16 में अपग्रेड कर लेंगे, तो आप भी ऐसा डिसाइड कर सकते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल 8 लेके बाद में अपग्रेड करने का। तो नेक्स्ट ऑफ दी जो पावर सप्लाई मैंने चूज करी है वो है कॉर्सेर की VS650 वॉट पावर सप्लाई, जो कि मेरे ख्याल मोर देन सफिशिएंट है अगर मैं ये पूरे सिस्टम को पावर अप करता हूँ। और उसके बाद भी अगर मैं 1050 Ti यूज नहीं करता, अगर उसके बाद कोई और RX 570 या हाई एंड ग्राफिक्स कार्ड भी यूज करता हूँ तो उसे भी ये कैपेबल है रन करने के। तो आप लोग सोच रहे होंगे मैं कूलर मास्टर, थर्मल टेक्स यूज होने की यार और किसी ब्रांड में क्यों नहीं गया। सो फ्रेंड, इस प्राइस रेंज के अंदर मुझे ये वाली पावर सप्लाई बहुत ही सही मिल रही थी। 650 वॉट जो प्राइस के बारे में हम लेटर ऑन डिस्कस करेंगे, तो उसमें सबसे बेस्ट मुझे मिली थी, तो मैंने उस टाइम पे यही परचेज करी बजट में। सो एट लास्ट जो नेक्स्ट ऑफ द चीज है वो है यहाँ पर प्रीमियम मैकेनिकल कीबोर्ड मैक्स प्लस जेब्रॉनिक्स का हम इसमें यूज करने वाले हैं। और मेरे ख्याल काफी अच्छा एक ये गेमिंग कीबोर्ड है। अगर आपने इसका भी रिव्यू देखना है तो आई बटन में क्लिक करके चेकआउट कर सकते हैं। एंड एट लास्ट जो पावरफुल सबसे चीज है हमारे सिस्टम को पावर करने वाली वो है MSI का G4 GTX 1050 Ti 4GB वाला गेमिंग ग्राफिक्स कार्ड। सो फ्रेंड्स, ये मेरे ख्याल मोर देन सफिशिएंट है मेरी एडिटिंग के लिए अभी फिलहाल बजट में, एंड गेमिंग के लिए तो अच्छा है ही। मैंने इसके ऊपर पहले भी वीडियो बनाई हुई, आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हैं। सो ये जो पूरे कंपोनेंट्स यहाँ पर रखे हुए हैं फ्रेंड्स, इन सब की अनबॉक्सिंग में ऑलरेडी कर चुका हूँ, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आप इन्हें परचेज करना चाहते हैं तो इनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड फ्रेंड्स, आई थिंक मैं इस पीसी बिल्ड को लेकर बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ और आप लोग भी एक्साइटेड होंगे। तो चलिए बिना किसी देर के स्टार्ट करते हैं आज का ये राइजन पीसी बिल्ड। तो फ्रेंड, फर्स्ट ऑफ ऑल जो पीसी बिल्ड है वो हम स्टार्ट कर लेते हैं प्रोसेसर की इंस्टॉलेशन से, जैसे कि ऑब्वियस सी बात है। एंड मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि जब भी आप एक पीसी बिल्ड करते हैं तो जितने कंपोनेंट्स आप आउट द कैबिनेट फिट कर सकते हैं वो बाहर ही करिए, ज्यादा बेटर रहेगा। कैबिनेट के अंदर थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो आप रैम, प्रोसेसर और हीट सिंक आराम से बाहर इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम भी पहले प्रोसेसर को इंस्टॉल करने से। तो फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मदरबोर्ड है मैंने बाहर रख लिया जैसे कि मैंने आपको बताया था। तो चलिए रिटेंशन आर्म को ऊपर कर लेते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल उसके बाद प्रोसेसर को निकाल लेते हैं। एंड फ्रेंड्स, हियर यू कैन सी द Ryzen 5 1600। यहाँ पे आपको एक स्टिकर भी मिलता है, चाहे तो आप इसे अपने कैबिनेट के बाहर लगा सकते हैं। एंड चलिए इसे इंस्टॉल करने का तरीका फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपको एक गोल्डन ट्राइंगल सा नजर आ रहा होगा प्रोसेसर के बाहर, एंड ऐसा ही एक ट्राइंगल जो है वो मदरबोर्ड के सॉकेट पे भी बनाया है। तो इस ट्राइंगल को आपको इस ट्राइंगल से मैच करना है एंड बस बिना किसी प्रेशर के आपको आराम से प्रोसेसर को इस पे रख देना है और उसके बाद आपको आराम से रिटेंशन आप नीचे कर देनी है। एंड दिस इज हाउ आवर प्रोसेसर जो है इंस्टॉल हो चुका है। एंड फ्रेंड, अब जो नेक्स्ट बात आती है वो आती है स्टॉक कूलर इंस्टॉल करने की। तो यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम है, आपको स्टॉक कूलर इंस्टॉल करने के लिए ये जो चारों स्क्रूज हैं वो अनस्क्रू करने पड़ेंगे।
सो फ्रेंड्स, जो हमारा सीपीयू कूलर है वो इंस्टॉल हो चुका है। एंड फ्रेंड्स, यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम है। अगर आप जो सीपीयू कूलर को इंस्टॉल कर रहे होंगे फर्स्ट टाइम, तो थोड़ा सा प्रेशर आपको लगाना पड़ेगा यहाँ पर, क्योंकि इतने इजीली जो है वो फिट नहीं होते हैं। और मैंने भी काफ़ी मुश्किल से जो है स्क्रूज को टाइट करा है। तो थोड़ा सा आप प्रेशर अप्लाई करें, इतना भी नहीं कि टूट जाए, बट थोड़ा प्रेशर आपको अप्लाई करना पड़ेगा। सो फ्रेंड्स, फैन हेडर का आपको यहाँ पर मिल जाएगा माउंट, जहाँ पे लिखा होगा सीपीयू फैन इन। तो यहाँ पर आप अपने पिन को लगा देंगे तो यहाँ पर आपका जो स्टॉक कूलर है वो इंस्टॉल हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो चीज़ है वो आती है यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी रैम इंस्टॉलेशन की। तो रैम इंस्टॉलेशन भी बहुत आसान है फ्रेंड्स। अपनी रैम को निकाल लीजिए आप। जैसे कि इस केस में फ्रेंड्स हम LPX Vengeance LPX DDR 42400 MHz यूज़ कर रहे हैं, मैं आपको बता चुका हूँ। सो इट्स ईजी फ्रेंड्स। यहाँ पर आपको अपने किसी भी एक स्लॉट को खोलना है, और जैसे कि हमारी सिंगल चैनल है, और जो कट्स हैं, जो यहाँ पर कट्स हैं और मेमोरी में कट है, इन्हें देखकर आपको उस पर लगाना है ध्यान से, एंड आपको पुश करना है और आराम से जो रैम है वो लग जाएगी। इतना ज़्यादा प्रेशर नहीं, बट हल्का सा प्रेशर लगाएंगे तो ये जो नॉचेस है वो बंद हो जाएंगे अपने आप ही। तो फ्रेंड्स, चलिए अब जो कैबिनेट है उसके अंदर मदरबोर्ड को फिट कर लेते हैं। तो मैं आपको कहूँगा कि आप फ्रेंड्स अगर इसे फ्लैट पोजीशन में इंस्टॉल करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा इंस्टेड ऑफ खड़े इंस्टॉल करने के। तो सारे के सारे जो स्क्रूज हैं मैं निकाल लेता हूँ। एंड फ्रेंड्स, लेट्स चेक। यहाँ पर जो आपके स्टैंड आउट डॉट्स हैं वो लगभग 1 2 3 4 5 6 होंगे। और अगर आपके ये मदरबोर्ड के हिसाब से कैलिब्रेटेड नहीं है तो आप इन्हें निकाल के पोजीशन पे लगा भी सकते हैं जहाँ पर आपका मदरबोर्ड फिट बैठ रहा है। सो चलिए फर्स्ट ऑफ ऑल आईओ शील्ड को लगा लेते हैं यहाँ पर, और उसके बाद मदरबोर्ड को फिट कर लेते हैं इसके अंदर। सो फ्रेंड, जो आपका आईओ शील्ड है वो कुछ इस तरीके से होगा, आपके मदरबोर्ड के बॉक्स के अंदर होगा, वहाँ पर आके आप चेकआउट कर सकते हैं। सो हमेशा इसे इंस्टॉल करना चाहिए फ्रेंड्स अपवर्ड डायरेक्शन में। माउस वाला PS2 का कनेक्शन ऊपर होगा, और आपके जो लाइन माइक आउटपुट होंगे स्पीकर के वो हमेशा नीचे की साइड होते हैं। तो इसे बाहर की साइड से इंस्टॉल नहीं करना फ्रेंड्स, अंदर की साइड से इंस्टॉल करेंगे। सो लेट्स इंस्टॉल इट। यहाँ पे थोड़ा सा प्रेशर आपको लगाना पड़ सकता है, अगर लगाना पड़े तो आप लगा सकते हैं ताकि ये परफेक्टली इंस्टॉल हो जाए। तो फ्रेंड, जैसे कि हमने आईओ शील्ड जो है वो लगा ली है यहाँ पर, अब चलिए मदरबोर्ड को भी इसके अंदर फिट कर लेते हैं। सो मदरबोर्ड को आप आराम से जो है इसके स्टैंड ऑफ डॉट्स की पोजीशंस पे रख लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 6 ऑफ दी जो स्टैंड आउट्स है, थोड़ा सा अगर आपको पुश करना पड़ रहा है बोर्ड तो आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो पोजीशन स्टैंड आउट्स की है वो 1 2 3 4 5 और आई थिंक 6 जो है 6 जगह पे स्टैंड आउट लगाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि कैबिनेट के बॉक्स के अंदर आपको एक पैकेट सा मिलेगा, और पैकेट के अंदर से आप जो है ये वाले 6 स्क्रूज निकाल लीजिए जो मदरबोर्ड के होते हैं, और ये वाले 4 स्क्रूज भी निकाल लीजिए जो आप लेटर ऑन पावर सप्लाई पे लगाएंगे, और बाकी पैकेट आप रख लीजिए। तो चलिए अब हम जो स्क्रूज को हैं वो कस लेते हैं। तो फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं मदरबोर्ड में सारे कंपोनेंट्स को लगा चुके हैं, एंड मदरबोर्ड को कैबिनेट के अंदर भी फिट कर चुके हैं, और आईओ शील्ड भी हम लगा चुके हैं पीछे। नाउ इट्स टाइम फ्रेंड्स कि अब हम पावर सप्लाई को इंस्टॉल कर लेते हैं और सारे कनेक्शंस लगा लेंगे। बट फ्रेंड्स, हर कैबिनेट में थोड़ा डिफरेंट होता है। यहाँ पर सामने रैक है, आप देख सकते हैं, तो ये अनरिमूवेबल है इस केस में। काफ़ी सारे केसेस में नहीं होगा, या जिनमें रिमूवल का ऑप्शन होगा तो आप निकाल के लगा सकते हैं। तो इसमें जो पावर सप्लाई हम इंस्टॉल करनी पड़ेगी, हमें बैक साइड में जाके करनी पड़ेगी। तो मैं जो केस है उसको बैक साइड में ले चलते हैं। सो फ्रेंड्स, बैक में आप देख सकते हैं काफ़ी सारी वायर्स हमें मिल जाती हैं। इन्हें थोड़ा साइड कर लेते हैं ताकि हमें रूम मिल जाए थोड़ा पावर सप्लाई को लगाने के लिए। और यहाँ पे हमारे पास फैन कंट्रोलर भी है। अब जितने सारे फैंस इसमें जो है कनेक्ट कर सकते हैं। बेसिकली इसमें 5 फैंस ऑलरेडी कनेक्टेड है। तो चलिए अब पावर सप्लाई को इंस्टॉल कर लेते हैं। तो जो हमारी पावर सप्लाई है वो है कॉर्सेर की VS650, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। सो चलिए इंस्टॉल करते हैं। तो
तो फ्रेंड जो पहले 4 स्क्रूज मैंने आपको कहे थे रखने के लिए पावर सप्लाई के लिए, वही वाले स्क्रूज आपको ले लेने हैं एंड आपको इसमें टाइटन कर देने हैं। सो फ्रेंड्स नाउ हमारी जो पावर सप्लाई है वो इंस्टॉल हो चुकी है प्रॉपरली एंड हम केबल्स को जो है आगे अब मैनेज करेंगे। तो फ्रेंड्स पावर सप्लाई इंस्टॉल करने के बाद कुछ ऑफ द इंपॉर्टेंट केबल्स है जो हम वो आगे ले लेते हैं, क्योंकि सारी की सारी केबल्स तो यूज़ नहीं होंगी फ्रेंड्स। तो यहाँ पे एक 8 पिन पावर कनेक्टर है जो हमारे CPU को रन करेगा, तो हम उसे यहाँ से आगे ले लेते हैं। एंड 24 पिन पावर कनेक्टर आई गेस ऑलरेडी मैं यहाँ पे लगा चुका हूँ। 24 पिन पावर कनेक्टर जो कि यूज़ होगा मदरबोर्ड को रन करने के लिए। एंड हमें चाहिए कुछ SATA केबल्स, ये आई थिंक बैग में ही हमारे काम आ जाएंगी। और हमारे ग्राफिक्स का 1050 Ti है तो उस पर कोई भी पावर हेडर नहीं लगा हुआ है, सो एक्स्ट्रा पिन्स हमें यूज़ में नहीं आने वाली है। तो बाकी बची केबल्स को आप साइड में रख सकते हैं, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हमारे जो मेन केबल्स है वो हमें मिल चुके हैं। तो चलिए अब आगे कनेक्ट कर लेते हैं मदरबोर्ड से पिन्स को। तो फ्रेंड्स जैसे कि देख सकते हैं सारी केबल सामने आ गई है एंड मेरे वाले जो कैबिनेट है उसमें USB 3.1 का स्लॉट है और मेरे पास USB 3.1 पोर्ट भी है। तो ये अगर आपके वाले मदरबोर्ड में नहीं है तो आप रख सकते हैं, छोड़ सकते हैं ये वाला ऑप्शन, बट अगर आप में है तो आप लगा सकते हैं इस वाले हेडर पे। एंड नेक्स्ट जो चीज़ है फ्रेंड्स, सबसे पहले 24 पिन पावर कनेक्टर भी लगा लेते हैं, जो कि हमने पीछे से सारे की सारी केबल्स रन आउट करी थी। बहुत इजीली ये लग जाएगा और क्लीन भी काफ़ी हद तक लगेगा अगर आप ढंग से लेके आएंगे तो। एंड ये है 8 पिन पावर कनेक्टर फ्रेंड, ये थोड़ा सा मुश्किल है यहाँ पर पहुँचना, बट अगर आप कोशिश करेंगे तो लग जाएगा ये भी। सो फ्रेंड्स इजीली जो है ये आपका 8 पिन पावर कनेक्टर भी यहाँ पे लग जाएगा, जैसे कि हमने लगा दिया है विदाउट प्रॉब्लम। बट थोड़ा यहाँ पर रीच करने में हो सकता है कि प्रॉब्लम हो। एंड नेक्स्ट जो आते हैं फ्रेंड्स वो आते हैं हमारे छोटे छोटे कनेक्शंस जो कि होते हैं हमारे पावर रीसेट एंड जो हमारे हार्ड डिस्क LED लाइट के उनके हैं। तो यहाँ पर आपको थोड़ा मदरबोर्ड में पढ़ना पड़ेगा, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, छोटे छोटे है, बहुत छोटे छोटे में लिखा रहता है। तो फ्रेंड्स ये केबल भी हमारी लग चुकी हैं एंड नेक्स्ट इस टाइम की हम USB लगा लें। आपके पास 2 USB के पोर्ट्स होंगे, आप चाहे किसी में भी लगा सकते हैं। आपको ये देखना होगा फ्रेंड्स इसमें कि एक डॉट खाली होता है और वहाँ पर भी एक डॉट खाली होगा, उससे आप मैच करेंगे तो आप बहुत ईजीली जो है इसे लगा पाएंगे, बहुत ईजीली ये फिट हो जाता है। एंड यहाँ पे आपको USB का ऑप्शन, ऑडियो का ऑप्शन मिलेगा। ऑडियो में भी सेम ऐसे ही होगा फ्रेंड्स, 1 आपको वहाँ पे खाली होगा, तो ये आपका ऑडियो का भी लग गया। तो सारे जो मैक्सिमम हमारे कनेक्शंस हैं वो लग चुके हैं। तो चलिए फ्रेंड्स फिर जो ग्राफिक्स कार्ड है उसे इंस्टॉल कर लेते हैं, जो कि हमारा 1050 Ti है। एंड इसे इंस्टॉल करने से पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पे एक ब्लॉक निकालना पड़ेगा ग्राफिक कार्ड को इंस्टॉल करने के लिए। और फ्रेंड्स यहाँ पे आपको 2 स्लॉट्स दिख रहे होंगे मदरबोर्ड में, आपके में माइट भी 1 हो या 4 हो। तो जो फर्स्ट वाला स्लॉट होता है CPU के सबसे नियर वाला 16X, ये सबसे फास्टेस्ट होता है। तो कोशिश करें कि इसी वाले स्लॉट में अपने ग्राफिक्स कार्ड को लगाएं ताकि आपको ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स फिर ग्राफिक कार्ड को इसमें इंस्टॉल कर लेते हैं। फ्रेंड्स हमारा ग्राफिक कार्ड जो है वो फुली इंस्टॉल हो चुका है प्रॉपर्ली। तो यहाँ पर कोई PCI जो 8 पिन या 6 पिन पावर कनेक्टर इस वाले 1050 Ti में नहीं है, तो हमें एक एक्स्ट्रा पावर सप्लाई की वायर की ज़रूरत नहीं है। तो बट अब हम बस जो हमारा पूरा का पूरा कंप्यूटर है वो फुली बिल्ड हो चुका है। नाउ लास्ट थिंग आती है फ्रेंड्स हमारी SSD और हार्ड ड्राइव को इंस्टॉल करने की, जो कि मैं यूज़ करने वाला हूँ अपने पुराने कंप्यूटर की, जो कि मैंने परचेज नहीं करे थे। तो उसमें किंगस्टन की 120 GB की SSD है एंड 1 TB की WD Blue की हार्ड ड्राइव है। सो चलिए अब फ्रेंड्स, और मैं विंडोज़ को भी इंस्टॉल कर लूँगा। अब मिलता हूँ मैं आपसे सीधे एंड में। तो क्योंकि मैं विंडोज़ का अगर सेक्शन रखूँगा तो आपको ज़्यादा वीडियो जो है लॉन्ग हो जाएगी। तो अगर आपको विंडोज़ इंस्टॉलेशन देखनी है कि कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडोज़ को, तो मैंने एक इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो बनाई है, आप आई बटन पे जाके चेकआउट कर सकते हैं।
और वहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप USB से कैसे बूट कर सकते हैं अपनी विंडोज़ को हार्ड ड्राइव के अंदर। सो फ्रेंड, जो पीसी बिल्ड है वो फाइनली कंप्लीट हो चुका है और जो जेब्रोनिक्स का टाइफून कैबिनेट है वो बहुत ही ज़्यादा मेरे हिसाब से ब्यूटीफुल लग रहा है। जो भी कंपोनेंट्स हमने इसके अंदर यूज़ करे हैं और इसके जो LED के कलर कॉम्बिनेशंस हैं वो भी बहुत ही अच्छे हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम यूज़ कर रहे हैं विंडोज़ 8.1 प्रो जो कि मैं इंस्टॉल कर चुका हूं, और जो AMD के चिपसेट के लेटेस्ट ड्राइवर्स हैं, NVIDIA के 390.WHKL 1050 Ti के और सारे जितने अपडेट्स हैं वो मैं कर चुका हूं और हमारा सिस्टम जो है वो फाइनली अपडेटेड है और यहाँ पर चल रहा है। आप देख सकते हैं पीछे यूनिजन हेवन का बेंचमार्क भी चल रहा है। सो फ्रेंड्स, जो फ्रेम रेट्स हैं वो मैं आपको एक आइडिया दे देता हूँ। यहाँ पर हमें लगभग 45 फ्रेम से लेके 60 FPS के आसपास मिल रहे हैं, क्योंकि यूनिजन हेवन में थोड़े बेंचमार्क्स फ्लक्चुएट करते रहते हैं। सो यहाँ पर जो टेम्परेचर है वो लगभग 60 डिग्रीज के आसपास है और मेरे ख्याल 65 तक भी काफ़ी अच्छा रहता है। जब तक टेम्परेचर 70 के बाहर ना जाए तो आपको थोड़ी प्रॉब्लम की बात होती है, बट यहाँ पे काफ़ी स्मूथली रन हो रहा है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर मुझे थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हुई जब मैं इसे ओवरक्लॉकिंग कर रहा था। वहाँ पे जो AMD का Ryzen मास्टर है, उनका खुद का ओवरक्लॉकिंग सॉफ्टवेयर, वो इस विंडोज़ 8.1 में इंस्टॉल नहीं हो रहा था, क्योंकि वो कह रहा था कि डज नॉट मीट द मिनिमम रिक्वायरमेंट, जो कि है विंडोज़ 10। तो यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट जो है वो अब इस वक्त जानबूझ के विंडोज़ 8 एंड 7 को सपोर्ट नहीं दे रहा है अपने जो है ड्राइवर्स के लिए कि वो उस पर Ryzen के प्रोसेसर यूज़ कर पाएँ। तो यहाँ पर फ्रेंड्स थोड़ी सी ये प्रॉब्लम की बात है, बट कोई बात नहीं, हम इसे UEFI BIOS से जाके जो है ओवरक्लॉकिंग कर लेंगे, कोई इतनी प्रॉब्लम की बात नहीं है। बट थोड़ा वो कन्वीनियंट रहता तो ज़्यादा बेटर रहता। बट अब माइक्रोसॉफ्ट कोशिश कर रहे हैं कि हर किसी को विंडोज़ 10 पे पुश करे, बट मैं यहाँ पर विंडोज़ 8 ही चलाना प्रेफर करूँगा। मुझे काफ़ी अच्छी लगती है विंडोज़ 10 के मुकाबले, वो एक झमेला है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पूरी कोशिश करी है कैबिनेट के अंदर कितना क्लीन मैं केबल मैनेजमेंट कर सकता था। आप देख सकते हैं सामने स्क्रीनशॉट्स और बैक के साइड में भी। एंड सो फ्रेंड्स, ओवरऑल अब एट द एंड बात आती है कि किस प्राइस पॉइंट के अंदर हमने जो है ये पूरा पीसी बिल्ड करा है। सो यहाँ पे मैं आपको कुछ ऐसे राउंड फिगर्स नहीं देने वाला हूँ, मैं आपको एग्जैक्ट अमाउंट बताने वाला हूँ। मेरे पास बिल्स हैं। सो कुछ चीज़ें जो है मैं पुरानी यूज़ कर रहा हूँ, जैसे कि हमारी दो ही चीज़ें हैं, सॉलिड स्टेट ड्राइव एंड हार्ड डिस्क, बाकी सब न्यू है। सो यहाँ पर जो फर्स्ट हमारे जो कंपोनेंट्स होते हैं पीसी बिल्ड करने के लिए, उनका प्राइस मैं आपको बताता हूँ। तो AMD का Ryzen 1600 आप देख रहे होंगे, AMD का गीगाबाइट का मदरबोर्ड, AB350M, Corsair की DDR4 8GB 2400 MHz की रैम एंड SMPS जो है वो Corsair की VS650 है। सो यहाँ पर जो इन चारों चीज़ों का टोटल कॉस्ट है वो आता है लगभग 32,600 रुपये में हमने ये सब परचेज करा है। वहीं पर जहाँ तक GTX 1050 Ti की बात आती है, तो आप देख सकते हैं उसका जो मैंने परचेज करा था वो लगभग करा था आपका 12,000 रुपीज़, एग्जैक्ट 12,000 रुपये के आसपास। आप सामने बिल देख सकते हैं, मैंने परचेज करा था अक्टूबर के आसपास, पहले ही बिल मैंने परचेज कर लिया था बिल से। एंड फ्रेंड्स, तो ये जो टोटल कॉस्ट मिला, अगर मैं 1050 Ti और कंपोनेंट्स को मिलाऊँ तो यहाँ तक का जो कॉस्ट है वो लगभग 44,600 रुपये का होता है। और अगर इसमें आप जो सॉलिड स्टेट ड्राइव है, जब मैंने परचेज करी थी तो फ्रेंड 3600 रुपये की थी, अब शायद आपको 3000 रुपये में मिल जाएगी, थोड़ा बहुत और सस्ता। और हार्ड डिस्क मैंने परचेज करी थी 3400 रुपये की, और इस वक्त आपको 3000 रुपये के आसपास ये भी मिल जाएगी 1 टेराबाइट की। तो 120 GB की SSD है, 1 टेराबाइट की WD हार्ड ड्राइव। सो टोटल कॉस्ट अगर आप ऐड करेंगे तो आपको 51,600 रुपये के आसपास आएगा। इसमें फ्रेंड्स कैबिनेट इंक्लूडेड नहीं है। कैबिनेट की जो प्राइसिंग है वो मैं आपको बता देता हूँ, पहले भी मैं आपको इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। सो इसका जो प्राइस है वो अगर आपको मैं एक लिंक दूंगा, वहाँ पे आपको 7,000 7,500 रुपये के आसपास मिल जाएगा, वरना बाकी जगह 10,000 रुपये के आसपास है। तो ये सस्ता मिल रहा है। अगर आप वो 7,000-7,500 रुपये भी जोड़ते हैं तो लगभग ये पूरा टोटल कॉस्ट जो है सिस्टम का 60,000 रुपीज़ के आसपास बन जाता है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा प्राइस पॉइंट है इस पर, और हमें काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस इसमें मिल रही है और काफ़ी आप देख सकते हैं अच्छा हमारा पूरा ओवरऑल सिस्टम बन के आया है। एंड अगर आपको ये ऑनलाइन भी परचेज करने हैं तो आपको जो है सारे लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बाकी ये जो मैंने आपको प्राइसिंग बताई है ये नेहरू प्लेस की है, और नेहरू प्लेस में अगर आप ढूंढेंगे तो दिल्ली में रहते हैं तो आपको काफ़ी अच्छे कंपोनेंट वहाँ पे मिल जाएंगे। सो फ्रेंड्स, स्टे ट्यून फॉर द नेक्स्ट बेंचमार्किंग वीडियो, जिसमें हम इसमें गेम्स और जो सिनेबेंच स्कोर्स वगैरह मैं आपको दिखाऊंगा कि ये कैसा परफॉर्म करता है अब राइजन के साथ। और इससे पहले भी मैंने आपको एक वीडियो बताई थी जिसमें मैंने अपने पुराने वाले पीसी के साथ 1050 Ti की बेंचमार्किंग दिखाई थी, वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। सो इस बार देखते हैं कि राइजन के साथ हमें उन गेम्स में क्या परफॉर्मेंस मिलती है। सो फ्रेंड्स, आई होप कि आपको ये पीसी बिल्ड काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक बटन दबा के मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको पसंद नहीं आया तो बगल में डिसलाइक बटन आप दबा सकते हैं। एंड फ्रेंड्स, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, क्या पता उन्हें भी ऐसा पीसी बनाना हो और वो देखकर आई गेस बनाएं।
एंड चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। मैं मिलता हूँ आपसे ऐसे किसी, अगर हो सके तो अगले पीसी बिल्ड में, नहीं तो टेक वीडियोस में तो मैं आपसे मिलता ही रहूंगा।